तो ये गाइस, इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि हम लोग अपने वीडियोस में आपको अपना ख़राब पार्ट कैसे रिमूव करना है। आपको अपने वीडियो का जो आपका ख़राब पार्ट होता है, जिसमें कई सारे मतलब स्प्लिट लगाना होता है, अपने वीडियो में कट लगाना होता है, ये सारी चीज़ हम लोग सीखने वाले हैं इस वीडियो में। तो अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो गैस, अब देखो कि हम जब भी वीडियो शूट करते हैं तो वहाँ पे हो सकता है कि हमारा वीडियो में कई सारे ख़राब पार्ट आ जाते हैं, या फिर जिस पार्ट को हम लोगों को नहीं चाहिए उसको रिमूव करना होता है। कहीं पे हम लोगों को ज़्यादा मतलब नॉइस आता है तो नॉइस को कैसे रिमूव करना है, ये सारा चीज़ इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं, आपको प्रैक्टिकल दिखाने वाले हैं, सिखाने वाले हैं। तो अगर आप अभी तक हमारे चैनल पे नए और सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस तरह की और भी रिलेटेड वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड आपके यहाँ पे सिखाई जाती है आपको। तो गैस, ये सारी चीज़ मैं आपको अपने फ़ोन से सिखाने वाला हूँ। तो चलिए गैस, हम अपने फ़ोन पे आपको लेके चलते हैं एंड अपने फ़ोन से आपको बताते हैं कि हम लोगों को अपना वीडियोस में कट्स कैसे लगाना है एंड उसको रिमूव कैसे करना है। तो गाइस, वीडियो को एडिट करने के लिए सिंपल हम लोग कैपकट ऐप को ओपन करेंगे एंड ओपन करने के बाद सिंपल हम लोग न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे एंड को अपना वीडियो सेलेक्ट कर लेना है, जो वीडियो हम लोग को एडिट करना है। तो सिंपल हम इस वीडियो को सेलेक्ट कर रहे हैं एंड सेलेक्ट करने के बाद ऐड कर देना है। एंड गाइस, ऐड होने के बाद हमारी वीडियो कुछ इस तरीके से दिखती है, आप देख सकते हो। एंड गाइस, अब बारी आती है हम लोगों को कि हम वीडियोस पे कट कैसे लगाएंगे। तो सिंपल आपको जिस भी पार्ट को रिमूव करना है, जैसे कि ये वीडियो हमारी 11 सेकंड की है एंड ये वीडियो देख सकते हो यहाँ पे। एंड हमें यहाँ पे इस लास्ट वाले ऑप्शन पे हम लोग को रिमूव करना है इस वीडियो को, ये थोड़ा सूट नहीं कर रहा है यहाँ पे। तो सिंपल हम वीडियो पे क्लिक करेंगे एंड जहाँ पे हम लोग को कट लगाना, सिंपल इस वाइट वाले एरो को वहाँ पे ले जाएंगे, जैसे यहाँ पे मुझे कट लगाना। यहाँ पे आने के बाद सिंपल हम लोग स्प्लिट कर देंगे। कट बेसिकली इसलिए यूज़ करते हैं हम लोग अपने रिमूव पार्ट, मतलब हम लोग का जो ख़राब पार्ट रहता है उसको रिमूव करने के लिए। तो आपका जो ख़राब पार्ट होगा उसको रिमूव करने के लिए सिंपल आपको वहाँ पे जाके कट लगा देना है। एंड कट लगाने के बाद सिंपल आपको अपना वीडियो को सेलेक्ट करना है एंड नीचे यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन दिख जाएगा। तो सिंपल यहाँ से आप इसको जैसे डिलीट पे क्लिक करोगे एंड डिलीट हो जाएगा। एंड फिर अगेन लास्ट में हम लोग का जो कैपकट ऐप का वाटर मार्क आता है, इसको डिलीट करने के लिए सिंपल हम लोग को एंडिंग पे क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर हम लोग को डिलीट कर देना है एंड ये डिलीट हो जाएगी गाइस। आप देख सकते हो अब ये वीडियो हमारी प्रॉपर यहाँ पे 10 सेकंड की बन चुकी है हमारी वीडियो। एंड इस तरीके से आपको अपने वीडियोस में कट लगाना है। एंड नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग इसका, हम लोग बैकग्राउंड का म्यूज़िक, मतलब इसमें जो हम लोग जब वीडियो एडिट करते हैं तो हम लोग में बैकग्राउंड में नॉइस होते रहता है, काफ़ी बाइक वगैरह गाड़ी वगैरह चलती रहती है, कोई पंछी आवाज़ कर रहा है, कहीं कुछ हॉर्न बज रहा है। तो उसको रिमूव करने के लिए सिंपल हम लोग को वीडियो पे सेलेक्ट करना है एंड नीचे यहाँ पे ड्रैग करना है एंड यहाँ पे लास्ट में दिख जाएगा रिड्यूस नॉइस का। तो इस पर क्लिक करके हम लोग को रिड्यूस नॉइस का ऑप्शन ऑन कर देना है एंड ये हमारी वीडियोज़ की जो नॉइस है वो रिमूव हो जाएगी गाइस। इस तरीके से आप अपना वीडियो का रिमूव कर सकते हो। ओके गाइस, तो हम पूरा वीडियो दिखाते हैं आपको, ये वीडियो है। तो गाइस, चैनल पे अभी तक आप नए और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लो। एंड गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू, टेक केयर, हैव अ गुड डे गाइस।